जब रेंजर्स वाले आए फिर गेट खोल दी। टाइम की पाबंदी। Soundings in the channel of old England, from Hush and from Sailing to Silly, for first land we made was a point called the Dead Man. Next Ramshead off the Mearth, Start, Portland and White. We sailed then by Beachy, by Fairley and Dungeness, and bore straight away for the south, for the sight, for the light. And we'll roar like true British sailors, we'll rat, and we'll roar across the sea, till we strike soundings in the channel of old England. हाँ भाई, तो फाइनली रीच्ड कराची। अल्हम्दुलिल्लाह। सुनने में आया कि कराची में आज बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, वो इस वजह से क्योंकि आज है यहाँ पर PSL का क्रिकेट मैच स्टार्ट होने जा रहा है तकरीबन 6 बजे और अभी हो रहे हैं तकरीबन एग्जैक्टली 4:15। इस रास्ते को जितना जल्दी टिपा लें तो ज़्यादा बेहतर है, अदरवाइज़ फंस जाएंगे। इसलिए बातें बाद में करेंगे, फ़िलहाल रास्ते को टिपाते हैं। You know what time it is. Marvin Devine, Hoover. हाँ भाई, तो ये जो ट्रैफिक आपको नज़र आ रही है सिर्फ, ये सारी ट्रैफिक वो है जो क्रिकेट स्टेडियम की तरफ जा रही है और नेशनल स्टेडियम की तरफ। लेकिन ये तो मैंने अभी रिकॉर्ड करना स्टार्ट किया है। यहाँ से तकरीबन कोई नहीं तो 5 किलोमीटर तक पूरी ट्रैफिक जैम इसी तरीके से। अब हमारा रास्ता अभी तक क्लियर था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब हम भी रश में फंसने जा रहे हैं। What time it is. Marvin Devine, Hoover, Axel. ऑलराइट फ्रेंड्स, तो भाई नेशनल स्टेडियम कराची पहुंचे हैं PSL की ओपनिंग सेरेमनी देखने के लिए। लेट्स सी कि कैसा रहता है। प्रोग्राम क्या है कि मैं अभी तो टिकट लेके घूम रहा हूँ। गेट का पता नहीं है, गेट नंबर 1 कहाँ पर है, उसको ढूंढते हैं। खैर, अंदर चल के बात करते हैं। What time it is. Marvin Devine, Hoover, Axel. ऑलराइट फ्रेंड्स, तो भाई फाइनली स्टेडियम अंदर आ चुके हैं। परमिशन नहीं थी, लेकिन मौजूदन मैं खैर से अंदर आया हूँ। बिलीव मी, इतना मसला था कि पहले एक सिक्योरिटी चेक पोस्ट, फिर दूसरी, फिर तीसरी, आखिर जो 5वीं वाली चेक पोस्ट थी वो भी फॉर्चुनेटली जो बंदा कंसर्न बंदा था वो ड्यूटी पर था नहीं, लेकिन खैर किसी ने एहसान करके बोला यार कैमरा ले जा चलो यार। वेल, बहुत टाइट सिक्योरिटी है और मैं इस चीज़ को नेगेटिव नहीं कहूँगा, मैं इसको पॉजिटिव कहूँगा, क्योंकि दिस इज़ बिकॉज आवर सेफ्टी। सो सेफ्टी कम्स फर्स्ट। ये जो कवर्ड पोर्शन है, जो चादर की तरह जो चीज़ बिछी हुई है, इसके नीचे पिच है। फिलहाल पिच को कवर किया हुआ है क्योंकि अभी फ़िलहाल स्टार्ट होने जा रहा है ओपनिंग सेरेमनी, जिसमें म्यूजिकल प्रोग्राम्स होंगे और बहुत सारे आर्टिस्ट आने जा रहे हैं। उसके बाद स्टार्ट होगा आपका मेन फर्स्ट राउंड ऑफ क्रिकेट। तो उस राउंड के बाद पता चलेगा कि पहला मैच आज का, मतलब PSL का पहला मैच कौन जीतने जा रहा है। लोग आना शुरू हो गए हैं चारों तरफ, आप देख सकते हैं लोग आ रहे हैं, लेकिन अभी भी आप देख सकते हैं नीचे लोगों की अभी भी एंट्री लगी पड़ी है। बाहर बहुत सख्त चेकिंग है, तो ऑफकोर्स अंदर आने के लिए बहुत बड़ा टाइम चाहिए। आज ग्राउंड में मुझे कुछ बच्चे मिले और बड़े इंटरेस्टिंग बातें कर रहे थे, तो मैंने कहा क्यों ना कैमरा में रिकॉर्ड करते हैं। तो भाई क्या नाम है आपका? अली अहमद, मोहम्मद अहमद। कहाँ से आए हो आप? कराची। अच्छा, और आप कहाँ से आए हो? मैं भिटशा से आया हूँ। भाई ये भिटशा से आया, मतलब मेरे मोहल्ले के करीब से है। मैं हैदराबाद से हूँ, ये भिटशा हमारे से करीब है। अब बेटा आपका नाम क्या है? जैद अहमद शेख। कहाँ से आए हो? गंबट से। तो भाई सबसे दूर से आया भाई, ये सबसे दूर से। अब भाई मेरे पास कुछ है नहीं नाम देने के लिए, लेकिन फिर भी ये है कि मैं शाबाशी दे सकता हूँ। एंट्री तो मिल गई। ये जो एंट्री थी ये एक नॉर्मल एंट्री है, मतलब इसमें ऐसे है कि एक लोकल सा पास है, गेट नंबर 1 से मैं एंटर हुआ हूँ। लेकिन अगर सही मज़ा क्रिकेट का लेना है तो वो है, आपने वो जो ऊपर आपको बॉक्सेस नज़र आ रहे हैं उन बॉक्सेस में जाके बैठना है।
अब यहाँ तक तो आ गया। मेन मसला ये था, टिकट के मैंने पैसे नहीं लिए, मुझे कॉम्प्लीमेंट्री टिकट मिली है। अब बॉक्स की कॉम्प्लीमेंट्री टिकट नहीं मिली, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि इंशाल्लाह अगर बॉक्स में बैठ गए तो फिर वहाँ का जो व्यू होगा वो भी आपको दिखाएंगे कि बॉक्स का व्यू कैसा होता है। लाइट कम होती जा रही है, अभी तक फ्लड लाइट्स ऑन नहीं है, आप देख सकते हैं चारों तरफ लाइट्स ऑफ है। और मेरा जो इंक्लोजर है वो ये है, फजल महमूद इंक्लोजर। स्टेडियम का एक आपको मज़ा दिखाता हूँ। क्या है कि अभी ये सब खामोशी है, अभी आपको आवाज़ सुनने में नहीं आ रही है, लेकिन जैसे ही ये जो कैमरा आपको नज़र आ रही है ये इस तरफ फेस करेगी तो इन सब की आवाज़ होना शुरू हो जाएगी। आई होप कि जल्दी ही, हाँ ये देखें, बन चुका है। लाइट्स कॉन्सर्ट के लिए स्टार्ट हुई हैं, क्रिकेट मैच के लिए स्टार्ट नहीं हुई है, तो मतलब क्रिकेट मैच में भी टाइम है। पहले होगा म्यूजिकल कॉन्सर्ट और उसके बाद होगा आपका क्रिकेट मैच, पहला क्रिकेट मैच PSL का। एक दूसरे को फॉलो करना है। PSL का म्यूजिकल कॉन्सर्ट स्टार्ट हो चुका है और सजाद अली की पहली परफॉर्मेंस थी जो मैं मिस कर चुका हूँ। अभी सजाद ने एंड किया, वो सीन ये हो गया कि मेरे कैमरा की बैटरी डाउन हो गई थी कम्प्लीटली डेड, तो गाड़ी से मैं बैटरी उठाने के लिए गया था तो बाहर बहुत लंबी कतार है, तो उस कतार में बिलीव भी 2 घंटा लगाया मुझे क्लियर होकर अंदर आने के लिए। तो सजाद अली की परफॉर्मेंस में मिस कर चुका हूँ। अपने अगले टैलेंट को नाम दीजिए, प्लीज वेलकम द यंग एंड एक्सेप्शनली टैलेंटेड आयमा बेग। तो भाई नेक्स्ट परफॉर्मेंस आयमा बेग की, ऑफ कोर्स लाइव परफॉर्मेंस नहीं है, लिप सिंग कर रहे हैं। मेरे हिसाब से शायद बड़ा ठंडा है, अभी तक बहुत ठंडा चल रहा है। लेट्स सी कि आगे कैसा चलता है, लेकिन अभी तक सीन बड़े ठंडे हैं। तो वैसे मुझे मेहनत कर रहे थे कि मवाली गाना परफॉर्म कर दो, मैंने करना है मवाली गाना इधर नहीं कर, ऐसे परफॉर्म नहीं करना भाई, कुछ भाई का कैलिबर है यार। आ रहा है पाकिस्तान का शेर, the undisputed king of Bhangra, please welcome Ibrarul Khan। इब्रारुल हक परफॉर्म करने के लिए आए हैं, लेकिन अभी तक बिलीव में जो म्यूजिकल कॉन्सर्ट में गैप्स आते हैं वो ये फिल नहीं कर सके। क्या बात है बाहर रश हो गया था, लाइन में कोई खड़े नहीं थे, इसलिए उन्होंने गेट बंद किया था। जब रेंजर्स वाले आए फिर गेट खोल दी। लाइन में आए ना, सब एक लाइन में आ रहे थे तो उन्होंने गेट खोल दी। मतलब हमारी आवाम का कसूर है, सीक्वेंस में चले तो हर चीज़ सीधी चले। तमाम लोगों से कोऑपरेट की अपील करते हैं, अपना प्रोग्राम है, पाकिस्तान का प्रोग्राम है, मिल के चले डिसिप्लिन के साथ। राहत फतेह अली को नया ना जाता है नहीं करे। तो भाई राहत फतेह अली खान स्टेज पे आ चुके हैं, लेकिन मज़े की बात यह है कि इनको किसी ने बुलाया नहीं, किसी ने इंट्रो नहीं दिया, वो खुद आगे खड़े हो गए ताकि लोग रजिस्टर करें कि इनकी आवाज़ से लोग इनको पहचानते हैं नहीं पहचानते हैं। डॉक्टर हुमाशा मौजूद है यहाँ पर। डॉक्टर साहब आपको कैसा लग रहा है आज का इवेंट? बहुत अच्छा लग रहा है। हम खास हैदराबाद से आए हैं ये इवेंट देखने के लिए। सिर्फ एक ये बात है कि टाइम की पाबंदी नहीं की गई है, बाकी और सब चीज़ अच्छी है। स्टार्ट हो चुके हैं।
And that is all from the भाई कहीं से लग नहीं रहा था कि ये रात है, इतनी ब्राइटनेस सिर्फ इन धमाकों की वजह से। वेल, एक पते की बात आपको बताता हूँ जो मुझे खुद पता चली है, वो ये है कि इस इवेंट में तकरीबन 26 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट हुई है। फैसला आप खुद करके बताइए कमेंट में कि क्या ये इवेंट सक्सेसफुल रहा या नहीं रहा। अभी तक तो सिर्फ म्यूजिकल कॉन्सर्ट चल रहा है, क्रिकेट मैच अभी बाकी है मेरे दोस्त। बहुत ही मशहूर गाना दिल दिल पाकिस्तान से। तो भाई दिल दिल पाकिस्तान से पिछले स्टार्ट करने साल जा रहे हैं क्रिकेट मैच को। एक चीज Let's see, बहुत ये दिल वायरल दिल हुई पाकिस्तान थी वाला गाना जो इंडिया उस में। वक्त जिस जोश और जब जुनून ये के गाना साथ हमने लगाया था सुना जाता था, तो एंजॉय किया जाता था, पाकिस्तान क्या का ये अभी भी लफ्ज़ वही जोश स्टेडियम वही में होता जुनून है ये हम नहीं गाने है? की आवाज अभी करेंगे देखते हैं। बंद। इन गाड़ियों को सजाया गया था ताकि इनके ऊपर ग्राउंड में जो हमारे प्लेयर्स हैं वो बैठ के ग्राउंड का टूर लगा सके, और लोगों ने बड़ा एंजॉय किया इस चीज़ को। टुक टुक की क्यारी है क्या, तो हमारी ज़बान में रिक्शा, लेकिन वो जो बाहर की ज़बान में अपना लेते हैं ना, टुक टुक, रोक लो। हाँ भाई, कैसा लग रहा है यहाँ पर आज मैच देखते हुए? बहुत अच्छा लग रहा है। भाई मैंने सुना है लोग यहाँ बोर हो रहे हैं, सो रहे हैं सब। सबको सोने दो, हम लोग तो होश में। और क्या ना के बात? नहीं है, ना के नहीं है, नींद आ रही सबको। तो भाई एक उड़ती उड़ती न्यूज़ मेरे पास आई है, वो ये है कि जो बड़ा स्टेज वहाँ पे लगा हुआ था उस तरफ, वो स्टेज अनफॉर्चुनेटली आई डोंट नो व्हाट वाज द रीज़न, लेकिन वो स्टेज थम करके नीचे गिरा है, और वो मैं रिकॉर्ड नहीं कर सका हूँ क्योंकि मैं नीचे वहाँ खड़ा हुआ था ग्रिल के पास, और मैं फायरवर्क्स और बच्चों के साथ तफरी कर रहे थे हम लोग। लेकिन जहाँ पे जब ऊपर आया हूँ तो भाई क्या हुआ वहाँ पे नीचे? आई डोंट नो, कुछ गिरा था, लेकिन आई डोंट नो वो उन्होंने खुद गिराया है। अगर गिराते इतनी ज़ोर से गिराते क्या, ये तो आखिर तक लगना था ना स्क्रीन तो। हाँ, कुछ हुआ था, मतलब कुछ गड़बड़ हुई है? कुछ गड़बड़ हुई है, क्या गड़बड़ हुई है हमें नहीं पता। बस अल्लाह करे सब हिफ्ज़ ज़बान में हो, सब खैर खरीद से। इंशाल्लाह आमीन। भाई कोई बच्चा मेरी तरह बच्चा वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, उससे कैमरा ले ली गई, लेकिन फिर आवाम की पुरजोर फरमाइश पर वापस कर दी गई। PSL का पहला बॉल करवाया जा रहा है, तो देखते हैं कि पहली बॉल पर क्या कोई मौजूदन विकेट, छक्का, चौका पड़ सकता है, क्या है कि शायद एक ओवर ही देख सकूंगा, उसके बाद घर चलेंगे। बहुत देर हो गई यार, भूख लगी है टाइट किस्म। जुबान। मैंने ये कहा था कि देखते हैं कि पहली बॉल में क्या औसतन विकेट गिर सकती है, और विकेट गिरी। और कुछ पूछना हो तो कमेंट कर सकते हैं। भाई मुबारक हो, पहले रन्स बन चुके हैं क्वेटा ग्लैडिएटर की तरफ से। अब देखते हैं कि चौका पड़ता है या छक्का। अगर यहाँ मेरी बात सही निकली तो बिलीव मी, PSL की पेशन गोई में मेरा बहुत बड़ा हाथ हो सकता है। एक और मेरी पेशन गोई सही साबित हुई है। मैंने कहा था चौका पड़ेगा या छक्का, और चौका पड़ा है, तो मतलब PSL की पेशन गोई के लिए जुआ लगाने से पहले मुझसे कांटेक्ट कीजिएगा। मजाक कर रहा हूँ, लेकिन कर सकते हैं। मेरी पेशेंट कोई लग रही है आज। हाँ बहन, क्या समझती हो इस बार क्या होगा? भाई अभी 10 ओवर तक कुछ नहीं होने वाला। नहीं होगा? लगा लो शर्ट। देखिए, मैंने कहा था चौका लगेगा, फिर चौका लगा है।
देख लो, मैं कह सकता हूँ कि वाकई मेरी ज़बान काली कहो या सफ़ेद, लेकिन मेरी पेशेंट को ये लग रही है आज। सीन ये है कि हम यहाँ पर एंड करेंगे और अब हम चलेंगे घर। और घर जाने का सबसे बड़ा रीज़न ये है, यहाँ पर हम करते हैं एंड और मिलेंगे अगली स्टोरी के साथ। हो सकता है PSL का ही दूसरा मैच हो, लेकिन कुछ कह नहीं सकते। मिलेंगे एक नई स्टोरी के साथ, एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए सिया, बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।